दोस्तों, मैं हरिंदर बड़ी आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल टेक्नोफन में। आज हम जिक्र करते हैं हाल ही में लॉन्च हुए Realme 3 के बारे में। क्या स्पेसिफिकेशन इसके अंदर आपको मिल पाते हैं, क्या इसकी प्राइस रहेगी और कैसा ये फ़ोन आपको दिखने में होने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस प्राइस रेंज के अंदर ये पहला फ़ोन है जो इतने सारे फीचर प्रोवाइड करा रहा है। अभी तक मार्केट में कोई भी फ़ोन इस प्राइस रेंज में इतने फीचर प्रोवाइड नहीं करवा पाता है। तो चलिए नज़र डालते हैं फ़ोन की डिजाइन पे, फ़ोन कैसा आपको दिखने में होने वाला है और क्या क्या स्पेसिफिकेशन इसके अंदर मिल पाते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, इसके अंदर आपको मिलती है 6.2 इंच की HD+ डिस्प्ले ड्यू डॉट नोच के साथ। इसके अंदर आपको जो है साइड के अंदर यदि आप देखेंगे तो ट्रिपल सिम स्लॉट आपको इसके अंदर मिल जाता है। माइक्रो USB पोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। डेडिकेटेड 3.5 mm ऑडियो जैक आपको मिल जाता है। रियर की यदि बात करें तो इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। ड्यूअल कैम सेटअप आपको मिल जाता है 13+2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा आपको इसमें मिल पाता है 13 मेगापिक्सल का। और यदि बात करें इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की तो इसके अंदर आपको मिल पाता है एंड्रॉयड वर्जन 9 आपको मिल पाता है। साथ ही कलर OS वर्जन 6 आपको इसमें मिल जाता है। इसके मार्केट के अंदर अभी 2 वेरिएंट अवेलेबल हैं, 4GB रैम 64GB रोम के साथ और 3GB रैम 62GB रोम के साथ। इस फोन के साथ आपको मिल जाता है 10 वाट का चार्जर। हाँ जी, क्विक चार्जिंग को ये फोन सपोर्ट करता है। ये फोन आपको मिलता है ड्यूअल टोन डिजाइन के अंदर आपको ये फोन मिल पाता है। और इसके यदि प्रोसेसर की बात करें तो इसके अंदर प्रोसेसर है MediaTek का Helio P70 आपको प्रोसेसर इसके अंदर मिल जाता है। Helio P70 प्रोसेसर इसके अंदर आपको मिल पाता है। इसकी यदि बैटरी की बात करें तो भैया बैटरी है इसकी बड़ी कमाल की, और आपको बैटरी मिल जाती है 4230 mAh की बैटरी इसके अंदर आपको मिल जाती है। और यदि बात करें इस फोन की प्राइस की तो इस फोन की प्राइस आपको जो मिल पाती है वो है 3GB 32GB वेरिएंट की प्राइस इसकी रहेगी आपकी 8,999 रुपए। और यदि 4GB 64GB वेरिएंट आप लेते हैं तो इसकी प्राइस आपकी रहेगी 10,999 रुपए। तो बड़ी ही कमाल की प्राइस इस फोन की दी गई। यदि इस प्राइस रेंज में हम यदि इस फोन को कंपेयर करते हैं तो हमें इस फोन का कोई भी कंपटीशन नजर नहीं आता है इतने स्पेसिफिकेशन और इतने फीचर्स के साथ। अब भैया इसके अंदर जो प्रोसेसर दिया गया है ये प्रोसेसर है MediaTek का P17 प्रोसेसर इसके अंदर दिया गया है। इसके अंदर यदि गेमिंग एक्सपीरियंस की हम बात करें तो बड़ी कमाल की आपको गेमिंग परफॉर्मेंस इसके अंदर मिल पाएगी। और हम जल्द ही करेंगे इस फोन का अनबॉक्सिंग और टोटल स्पेसिफिकेशन रिव्यू हम इस फोन का करेंगे। इसके और भी टेक्नोलॉजी से जुड़े वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगे तो कमेंट करके बताइएगा जरूर कि आपको क्या अच्छा नहीं लगा। और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो के अंदर।